हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सबका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल के अंदर। जैसा कि देख सकते हैं, ये व्हीकल हमारे पास में आया था। इसमें ड्राइवर का कहना है कि क्राउन में आवाज़ आ रही है और गाड़ी की खिंचाई नहीं हो रही है। तो इसका एक्सल भी पहले बाहर निकाला और फिर उसके बाद में इसका क्राउन खोला तो हमें देखिए इसके अंदर मिस्टेक मिली है कि क्राउन के अंदर जो सामान आता है, जो पार्ट्स लगा है, थाली पिनियन वगैरह, बेरिंग वगैरह, काउंटर शाफ्ट वगैरह, वो सब ख़त्म हो चुके हैं। इसीलिए गाड़ी में खिंचाई नहीं है और गाड़ी बहुत ही ज़्यादा दब रही थी और क्राउन बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। तो अब इसमें सारा सामान, सारा पार्ट्स इसमें नया डालेंगे और गाड़ी को कंप्लीट करेंगे। गाड़ी की ट्रायल लेंगे, ऑन रोड ट्रायल लेने के बाद गाड़ी को ऑन रोड करेंगे। और ऐसे ही आपके लिए वीडियो, बेहतरीन वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो हमारे चैनल को फॉलो करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है एक्सेल की हांडी और इसमें क्राउन फिट करेंगे और गाड़ी को कंप्लीट करेंगे। तो हमारे चैनल को फॉलो करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।